हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे माइक्रोवेव की फुल रिपेयरिंग के बारे में। और ये हमारा एक पार्ट से लेके 20 पार्ट चलेगा, जिसमें से पहला पार्ट आज हम बनाने जा रहे हैं। जैसा कि आपने हमारा कुछ वीडियो इससे पहले भी पड़ा हुआ है, आपने देखा होगा। और ध्यान करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि आपका जो भी वीडियो हम बनाएं आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच जाए, उसको वो जो है वीडियो आपको पहले मिले। ठीक है, आज मैं फिर आपके सामने आया हूँ, माइक्रोवेव के बारे में कुछ आपको जानकारियाँ देता हूँ। आप बहुत अच्छी तरीके से ये वीडियो देखें और समझें, इसलिए कि कितने लोगों का मेरे पास फ़ोन कॉल्स आते हैं कि सर ये बताइए, सर वो बताइए। आप जो है प्लीज़ देख करके और ज़्यादा से ज़्यादा काम करने की कोशिश करें, ठीक है। उसके बाद भी अगर नहीं होता है तो हमको आप कॉल कर सकते हैं। ये माइक्रोवेव है, ये इसका मैग्नेट्रॉन है, ये ट्रांसफार्मर है, ये कंडेंसर है, ये फ्रीक्वेंसी डायोड है। अगर आपका माइक्रोवेव गर्म नहीं कर रहा है तो सबसे पहले जिस तरीके से हमने आपको पहले बताया था, यहाँ पे 220 वोल्ट आप देखें, ट्रांसफार्मर के प्राइमरी पे आप देखा जाता है 220 वोल्ट। अगर आपके पास मीटर नहीं है और कस्टमर के आप गए हैं वेरीफाई किस तरीके से कहें, मीटर ना होने के बाद भी स्टार्ट कर दें आप। उसके बाद यहाँ पे अगर आप पेशकश रखते हैं तो यहाँ मैग्नेट बनेगा। कहाँ पर? यहाँ पे ट्रांसफार्मर पे मैग्नेट बनता है, ठीक है। तो आप ये समझ लें कि हमारा ट्रांसफार्मर चालू है। फिर भी अगर पानी नहीं गर्म कर रहा है तो आप ये फ्यूज चेक कर लें। ये फ्यूज लगा हुआ है। हाँ, ये फ्यूज चेक कर लें। फ्यूज चेक करने के बाद अगर फ्यूज सही होता है तो मैग्नेट्रॉन आपका ख़राब है, इसको बदल दें, ये ठीक हो जाएगा। कुछ लोगों ने हमसे पूछा था कि अगर हम कनेक्शन निकाल के भूल जाते हैं या नहीं ध्यान रहता है तो किस तरीके से कनेक्शन करें। अब मैं आपको बता देता हूं कि किस तरीके से टेस्टिंग की जाती है और किस तरीके से वायरिंग को सही किया जा सकता है, ठीक है। इधर दिखाइए भैया। अगर ये हमने कनेक्टर निकाल दिया है, थोड़ा सा कनेक्टर अगर हम ये निकाल देते हैं, ठीक है, या और कोई बंदा निकाल के चला जाता है, आप पीसीबी बनवा के इसको रिपेयर करवा कर लगाते हैं, आपको कनेक्शन नहीं मालूम है तो ये देखिए, ये ग्रिल है, ठीक है, ये ग्रिल है आपका। इसका एक वायर ये थिम्बल से सीधा ये कनेक्टर पे जाता है, ठीक है। तो ये आप समझिए कनेक्टर वाला ग्रिल वाला कनेक्टर है। और ये ट्रांसफार्मर है। ट्रांसफार्मर देखिए, एक वायर नीला ये आया है, ये इस पे आ गया है। कौन सा? ये वाला नीला, ठीक है, ये नीला है। अगर अब हम कैसे पहचानेंगे कि ग्रिल की रिले कौन सी है, माइक्रो ग्रिले कौन सी है, ध्यान से देखें दोस्तों। इसकी वजह से आदमी भूल जाता है, बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अभी नेक्स्ट टाइम हम आपको एक चीज़ और बताते हैं। यहाँ पीसीबी पे लिखा होता है, अगर नहीं लिखा है तो उसके बाद भी किस तरीके से आप पहचानेंगे, पीसीबी पे भी नहीं लिखा है और कनेक्शन के भी बारे में ध्यान नहीं है आपको, तो किस तरीके से आप पहचानेंगे। आप कनेक्टर को निकाल दीजिए और स्टार्ट बटन करके, स्टार्ट बटन जब आप दबाएंगे, ये दोनों थिम्बल्स हैं, स्टार्ट बटन दबा के ये दोनों थिम्बल्स हैं, इन दोनों में मीटर को ऐसे अगर चेक करते हैं आप तो ये कंटिन्यूटी बताता है। चाहे वो सुई वाला मीटर हो आपके पास, चाहे बजर वाला हो। अगर डिजिटल मीटर है तो आप दोनों कंटिन्यूटी चेक करेंगे, यहाँ पे कोई करंट नहीं लगेगा, कोई शॉक नहीं लगेगा आपको जब तक इसको ना लगाएं। आप यहाँ चेक कर सकते हैं, स्टार्ट करने के बाद बजर बजता है। माइक्रो पे अगर चालू करते हैं तो ये वाला स्टार्ट बजर बजेगा इस पर, तो आप समझ जाए माइक्रो का है, माइक्रो का यहाँ लगा दीजिए। अगर ये ग्रिल का है तो ग्रिल का होगा, इस तरीके से देखा जाता है, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं, अगर आप कंडेंसर, इसका कंडेंसर अगर बदलते हैं, कनेक्शन इसका भूल जाते हैं, या फिर नया ट्रांसफार्मर लगाते हैं, कनेक्शन आप भूल जाते हैं, तो इसका कनेक्शन किस तरीके से पहचानें, ठीक है। आप दोस्तों इसके इनपुट में 2 थिम्बल होते हैं, आउटपुट में 3 थिम्बल होते हैं। एक थिम्बल सीधा कंडेंसर पे आके लग जाता है, फ्यूज वाला ये अकेला रहेगा, और दूसरा जो मैग्नेट्रॉन से वायरिंग आता है वायर, वो लग जाता है डायोड पे, और ये डायोड वाला ग्राउंड हो जाता है।
ये ध्यान से देखें दोस्तों, अक्सर आदमी इसमें भूल जाता है और परेशान होता है। जो एक सिंगल वायर आता है ट्रांसफार्मर से, वो कंडेंसर के एक सिरे पर रहेगा, उससे कोई वायर नहीं जुड़ेगा, ध्यान रखें इस चीज़ को। और एक जो मैग्नेटॉन से एक आएगा तार, वहाँ से डायोड लग के ग्राउंड हो जाएगा। ये इसकी पहचान है। कई जगह दोस्तों लड़कों ने पूछा है कि किस ज़्यादा एम्पेयर ले रहा है तो सर क्या करूं। अगर ज़्यादा एम्पेयर ले रहा है तो सबसे पहले आप मैग्नेटॉन का कनेक्शन हटा के स्टार्ट करें। उसके बाद भी एम्पेयर अगर ज़्यादा लेता है तो आप डायोड का कनेक्शन हटा दें, कंडेंसर का हटा दें। एम्पेयर क्या है और ज़्यादा एम्पेयर ठीक है, सही एम्पेयर और ज़्यादा एम्पेयर के बारे में भी हम आपको बताएंगे। सही एम्पेयर है 4 से 5-6 एम्पेयर तक, 5 से 6 एम्पेयर सही एम्पेयर है इसका। अगर उससे एम्पेयर ज़्यादा लेता है तो इस माइक्रोवेव में फॉल्ट है। ठीक है, अगर 5 एम्पियर या 6 एम्पियर से ज़्यादा लेता है तो आपका माइक्रोवेव गड़बड़ है, इसको आपको सही करना पड़ेगा। प्लीज़ दोस्तों इस चीज़ को आप बहुत ध्यान से देखें, बहुत ध्यान से समझें। इसकी वजह से मेरे पास बहुत कॉल्स आते हैं, कमेंट्स आते हैं कि सर कितना एम्पियर ले रहा है। ठीक है, इस चीज़ को आप बहुत ध्यान से देखें और मैं आपको बताने जा रहा हूँ बहुत ही बारीक जानकारी। इस पर बिल्कुल ध्यान दें आप। अगर ज़्यादा एम्पियर ले रहा है तो कंडेंसर खराब हो सकता है, डायोड खराब हो सकता है। डायोड अगर सही है तो कंडेंसर खराब है। अगर ये भी सही है, अगर डायोड भी सही है, आपने मैग्नेटॉन भी सही लगा दिया है, उसके बाद भी अगर ज़्यादा एम्पियर ले रहा है तो क्या चीज़ है। इस चीज़ को ध्यान रखें। आपने अगर मैग्नेटॉन लगाया है, अगर इसको कायदे से बैठाल करके फिट नहीं किया है बिल्कुल टाइट, तो भी ज़्यादा एम्पियर लेगा। उसको आप जो है रोक नहीं सकते हैं। इस चीज़ को ध्यान रखें। लोग क्या करते हैं कि इसको कनेक्शन लगा करके और कनेक्शन जो है उसको लूज रखते हैं और उसके बाद चालू करके एम्पियर देखते हैं। ज़्यादा एम्पियर बढ़ेगा घटेगा, उसमें आपका मैग्नेटॉन भी खराब हो सकता है। आप कभी भी मैग्नेटॉन लगाएं तो अच्छी तरीके से उसको टाइट कर लें, अच्छी तरीके से उसको फिट करें, उसके बाद इसको स्टार्ट करें। कितनी बार लोगों ने हमसे पूछा है कि सर आप ये बताइए, हमने अगर डायोड भी ट्रांसफार्मर भी नया लगा दिया, मैग्नेटॉन भी नया चेंज कर दिया, कंडेंसर भी नया चेंज कर दिया, डायोड भी चेंज कर देते हैं नया, उसके बाद भी अगर बार बार कंडेंसर उड़ता है तो क्या फॉल्ट है। ये बहुत गौर करने वाली बात है। मैं ऐसा फॉल्ट बताने जा रहा हूं कि दुनिया में कोई सा भी अगर माइक्रोवेव है तो आप रिपेयर कर सकते हैं। बिल्कुल मेरा दावा है, मेरा चैलेंज है, आपको कोई नहीं फेल करेगा। जो दिखाइए भैया, अगर आपने ट्रांसफार्मर बदल दिया है, मैग्नेटॉन भी बदल दिया है, फ्रीक्वेंसी डायोड भी चेंज कर दिया है, कंडेंसर भी चेंज कर दिया है, उसके बाद भी आपका कंडेंसर बेर बेर उड़ रहा है तो आप क्या करें। ठीक है, आप सबसे पहले दोस्तों अच्छी क्वालिटी का कंडेंसर लगाएं। कभी कभी क्या होता है, मार्केट में ख़राब कंडेंसर आने की वजह से हम लगाते हैं और लगाते ही हमारा कंडेंसर 15 से 20 से 25 मिनट में ख़राब हो जाता है। इस पोजीशन पे आपकी दो चीज़ें हो सकती हैं। अगर पुराना आपके पास ट्रांसफार्मर है तो इसको चेंज कर दें, ट्रांसफार्मर ख़राब है। अगर आपने ट्रांसफार्मर नया लगा दिया है, मैग्नेटॉन भी नया लगा दिया है, कंडेंसर डायोड सब कुछ बदलने के बाद भी अगर ये उड़ता है तो आप जो है यहाँ से थिम्बल निकालें। ये थोड़ा सा रिस्क वाला काम है, बहुत ही सोच समझ के करें इसको, बहुत ही सावधानी से। इसको थिम्बल निकाल करके इसको आप प्लास से पकड़ें और स्टार्ट करके इसकी बॉडी पे आप इस तरीके से लगाएं प्लास से पकड़ के। ठीक है, अगर हाई बूस्ट आता है, एक नॉर्मल बूस्ट होता है, एक हाई होता है। नॉर्मल अगर आता है तो ट्रांसफार्मर ठीक है, अगर हाई बूस्ट बन रहा है तो आप जो नया ट्रांसफार्मर लेके आए हैं वो ट्रांसफार्मर भी आपका ख़राब है। वो नया ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग सही नहीं है, आप उसको ले जाके वापस करके दूसरा ट्रांसफार्मर लेके आइए। ठीक है, कुछ लोगों ने हमसे पूछा कि सर मैग्नेटॉन का डोर, माइक्रोवेव का डोर खोलते ही फ्यूज हमारा ये वाला उड़ जाता है। कौन सा? ये मेन फ्यूज है इसका। ये आपका डोर खोलते ही फ्यूज अगर उड़ रहा है तो क्या खराब है। अब इस चीज के बारे में भी ध्यान से देखें। इधर दिखाइए भैया जरा, 3 पिन का स्विच लगा है यहाँ पे। ठीक है, कभी भी अगर 3 पिन वाला स्विच अगर ये शॉर्ट हो जाएगा, ये बीच वाला है 1 2 3। हाँ, ये 1 2 3 सबसे लास्ट वाला जो होता है वो डोर स्विच होता है, तीसरा वाला मेन स्विच होता है। दिख नहीं रहा, ये देखिए, ये तीसरा मेन स्विच होता है। ये 1 मिनट रुकिए। हाँ, एक ये हो गया, पहला है नहीं, ये तीसरा है। पहला स्विच कहाँ है? पहला ये है
पहला अच्छा ये है। पहला ये है, हाँ। दूसरा ये है और तीसरा ये है। तीसरा वाला जो सबसे नीचे स्विच लगा होता है ये हमेशा डोर स्विच होता है, इस चीज़ को आप ध्यान रखें हैं। और तीसरा जो स्विच होता है जो बीच में होता है, इन दोनों के बीच में जो स्विच होता है ये मेन होता है। इसमें 3 पॉइंट होते हैं। अगर ये 3 पॉइंट है इसके अंदर, ये अगर ख़राब है, 1 पॉइंट इसका काम नहीं करता है, तो आप प्लग लगाएंगे, डिस्प्ले वगैरह सब कुछ यहाँ दिखाई देगा, लेकिन जैसे ही इसका डोर खोलेंगे आपका ये मेन फ्यूज उड़ जाएगा। तो क्या खराबी है? ठीक है, इस तरह अगर होता है तो आप मेन फ्यूज इसका बदल दें। अच्छा, ये फॉल्ट आपका चला जाएगा। ठीक है, कुछ बताएं। हाँ दोस्तों, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, कि हमारा वीडियो जल्द से जल्द आपको मिले। अब नेक्स्ट टाइम पार्ट 2 वीडियो हमारा आएगा आपके वो आपको देखिए।